मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों के लिए खतरनाक मोड़। कोल्ड्रिफ कफ सिरप ने अब तक 20 से ज्यादा मासूम बच्चों की जानें ले ली हैं। यह सिरप जो खांसी और जुकाम के लिए दिया जाता था, अचानक जानलेवा साबित हुआ। स्थानीय प्रशासन ने तुरंत छानबीन शुरू कर दी है और कंपनी के मालिक को पकड़ने की तैयारी में है। माता पिता में गुस्सा और चिंता का माहौल और स्वास्थ्य विशेषज्ञ लोगों को सावधानी बरतने की चेतावनी दे रहे हैं। बिना डॉक्टर की सलाह के किसी भी दवा का सेवन करना अब खतरनाक हो सकता है। आपको भी सतर्क रहने की जरूरत है। अगर आप अपने बच्चों को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो यह वीडियो अंत तक देखें। लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आपको तेज और जरूरी न्यूज़ सबसे पहले मिलती रहे।